शुभ भाई, बड़ी साइज का, बड़ी लेंथ का, बड़ी फ्रेम का बकरा है, डिटेल बताइए। माशाल्लाह फैसल भाई, ये भी 8 दांत पे 95 केजी वेट है। हाइट है इसकी 40 इंच। माशाल्लाह ये भी इसका चेहरा देखो, लटक देखो, माशाल्लाह एक नंबर चेहरे का लुक है इसका। गर्दन बिर्दन माशाल्लाह इसकी परफेक्ट है स्टार्ट टू एंड तक। बहुत ही बड़ी फ्रेम साइज का बकरा है दोस्तों। जो कोई भी इंटरेस्टेड हो शुएब भाई से कांटेक्ट करें। शुएब भाई का नंबर स्क्रीन पर दिया गया है। जोआ गॉड फार्म, MIDC रत्नागिरी।